लगता है मेरे जाने का वक्त आ गया है। तुम अपना और बच्चों का ख्याल रखना। जी। मरने से पहले मैं तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ कि वो तुम्हारी अलमारी से सारे गहने मैंने ही चोरी किए थे। कोई बात नहीं जी। और तुम्हारे भाई ने जो तुम्हें 1 लाख रुपए दिया था वो भी मैंने ही चोरी किया था। अरे कोई बात नहीं। और तुम्हारी सारी महंगी महंगी साड़ियाँ मैंने ही चुराई थी और अपनी प्रेमिका को दी थी। अरे कोई बात नहीं जी, अभी आपको जहर भी तो मैंने ही दिया है।